यह है पाकिस्तान का चिकन चैंपियन मुर्गा मियाँ, जो रोज 10 किलो बटर खाकर वर्कआउट करता है। और ये हैं इंडिया के पनीर पंडित जी, जो बोलते हैं चिकन को पचाना मुश्किल नहीं, असंभव है। दोनों भिड़ गए। रसोई के अखाड़े में तेल उछल रहा है, मसाले उड़ रहे हैं, लेकिन नतीजा क्या निकला? दोनों की प्लेटें खाली। अब आप बताओ, अगर मुर्गा मियाँ जीतें तो कमेंट करें, और अगर पनीर पंडित फेवरेट हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करें।